दोस्तों, तो आज हम लोग रिव्यू करने जा रहे हैं एक ऐसे इंसान का जिसे दूसरे के चीज़ों को टट्टी बोलने में बहुत मज़ा आता है। और वो चाहे खुद ही टट्टी क्यों ना हो, वो अपने भी बहुत सारे चीज़ दे चुके हैं, उनके मर्चेंडाइज है और उनके बहुत सारे फैंस भी हैं। और वो एक वीडियो में अपने आप ही बोल चुके हैं कि वो टट्टी है, लेकिन अभी भी उनको लोगों की बाकी चीज़ों को टट्टी बोलने में बहुत मज़ा आता है। तो आज ज़्यादा वक्त ना बर्बाद करते हुए हम लोग बात करने वाले हैं कमाल आर खान के बारे में, यानी जिनको आप KRK के नाम से भी जानते हैं। KRK, कट्टा रोड कट्टा नहीं, जो भी उनका है, कमाल आर खान। ये अभी रिसेंटली आज मैंने जब सुबह YouTube खोला तो मुझे फर्स्ट इनकी ही वीडियो दिखाई दी ऐड के नीचे कि KRK रिव्यूइंग थग्स ऑफ हिंदुस्तान मूवी रिव्यूज़। तो चलिए स्टार्ट करते हैं, ज़्यादा वक्त ना बर्बाद करते हुए इनकी वीडियो ज़रा निगाह मारते हैं। दोस्तों, आज मैं आपको बताऊंगा फिल्म ठग्स ऑफ हिंदुस्तान के बारे में। देखिए, कहानी तब शुरू होती है जब अंग्रेज भारत में आए थे, बिजनेस करने आए थे, मगर आहिस्ता आहिस्ता छोटी छोटी रियासतों पे कब्जा करना शुरू कर दिया था। उसी वक्त में रौनकपुर की एक रियासत है जिसके जागीरदार रोनित रॉय हैं। अंग्रेज वहां हमला करते हैं, रोनित रॉय को मार देते हैं, उसकी वाइफ को मार देते हैं, उसके बेटे को मार देते हैं और उसकी छोटी बेटी फातिमा सना शेख को ओ भाई साहब, क्या इंटरनेशनल ज्ञान दे रहे हो। लगता है किसी को पता ही नहीं है। जिसने थग्स ऑफ हिंदुस्तान देखी है ना, ऐसे ये बात करता है कि लगता है कि किसी को पता ही नहीं है कि क्या हुआ है, सिर्फ यही महान आदमी है। और बोला क्या, शुरू में आप लोगों ने नोटिस किया, मैं आज रिव्यू करने वाला हूँ थग्स ऑफ हिंदुस्तान की। वाह वाह वाह, ये अपनी मूवी की तो पहले रिव्यू कर नहीं पाता। इसकी अपनी ये मूवीज़ में ऐसे ऐसे सीन होते हैं, टेबल से उठ के ग्लास फेंकना, ये फेंकना, और ये इस मूवी की बुराई कर रहा है। वाह, अपने तो मूवीज़ देख लो भाई, पहले कितने ट्रेंडिंग पे हैं। जितने कमेंट्स में तुम्हारे पॉजिटिव कमेंट्स नहीं है, उससे ज़्यादा गालियाँ भर रखी हैं भाई कमेंट्स में। किसी के बारे में ऐसे कैसे मतलब बुरा बोल सकते हो? नहीं, पहले अपने कंटेंट को देख लो, तब दूसरे के बारे में बुरा बोलना। पहले मैं ऐसे जाके किसी को जाके कमेंट में गाली भर दूंगा, किसी को बुरा बोल दूंगा। जैसे मान के चलते रॉनी है, कैरी मिनाटी है, उसके मैं जाके कमेंट में कुछ लिख दूँ तो उसके मैं लेवल पे हूँ पहले, मतलब कि उसके जैसा वीडियो मेरा आ पाता है। पहले अपना कंटेंट देख लो भाई, तब दूसरे पे जाके बोलना। और थग्स ऑफ हिंदुस्तान इसकी मूवी से तो लाख गुना अच्छा ही है कि कहानी, स्क्रीन प्ले, डायलॉग्स खुद डायरेक्टर आचार्य साहब ने लिखे हैं। तो मेरे ख्याल में इनके हाथ काट लिए जाने चाहिए ताकि ये जिंदगी में दोबारा इतने ग्रेट डायलॉग्स, इतनी ग्रेट कहानी और इतना ग्रेट स्क्रीन प्ले ना लिख सके। फिल्म में ऐसे भी मुझे कोई एक बात बताओ, ये क्या ताजमहल बनवा रहे हैं कि वो लोग क्या उसके जो है वर्कर्स हैं कि दोबारा नहीं बना सके, उसके हाथ काट दिए जाए? भला तू कौन होता है भाई ये बोलने वाला? और पहले तो सलमान खान बनने की इतनी कोशिश, इतनी अच्छी कोशिश, हाथ में सलमान खान की वो जो ब्रेसलेट आती थी ऐसे वाली, वो पहन के रखा है, यहाँ पे की चेन लगा के रखा है। कौन पहनता है पेंडेंट की जगह पे की चेन? ये क्या है? नहीं क्या, और भी गोल्ड की जगह वहाँ पे लोहे पे सोने का पानी चढ़ा के पहना हुआ है। और क्या हक होता है तुम्हें ये बात बोलने का? और वैसे भी जितने भी लोग रिव्यू कर रहे हैं वो सब भी ऐसी ही बात बोल रहे हैं। क्यों नहीं पसंद आ रहा है मत देखो, कोई मूवी नहीं पसंद है मत देखो। ऐसे मतलब क्या वीडियोस डालने का क्या मतलब हो जाता है? अगर आपको ये मूवी नहीं पसंद है, इसको अगर ये मूवी नहीं पसंद है मत देखो। कौन बोला टिकट पे पैसे वेस्ट करने के लिए? नहीं पसंद है मत देखो। और जहाँ तक बात है, इसको कोई काम नहीं है घर पे, बस एक ही काम है, कभी कभी इसको बस सोना है, उठना है, खाना है, फिर सो जाना है। यही 3 काम चलते हैं इसके डेली रूटीन में। और जिस दिन 2 घंटे बच जाते हैं ना, उस दिन ये बेवकूफ़ों की तरह यूट्यूब पे वीडियो डालने लगता है। सोचता है कि कोई तो देखेगा, व्यूज़ तो आएंगे, वॉच टाइम तो आएंगे, और कमेंट्स में भरी रहेंगी। और इसको दिन भर कोई काम नहीं है, दिन भर बस यही काम है, ये
हाँ भाई, तू बैठ के बस शॉर्ट लगा, यही काम बच गया तेरे को। जो टाइम मिले उसमें यूट्यूब पे ऑपरेट कर लेना, वीडियो डाल लेना, इसी उम्मीद में कि लाइक्स आ जाएंगे, डिसलाइक्स आ जाएंगे, उससे ज़्यादा कमेंट्स में आ जाएंगे और व्यूज़ आ जाएंगे, और दिन भर यही करता रहे जो अभी मैंने दिखाया। और इसकी वीडियो यहीं पे ख़त्म नहीं होती है, और भी इसने कलाकारियाँ की है, अभी और भी है, देख लीजिए। तीरंदाजी में माहिर है। अब बच्चन साहब का धर्म यही है कि उस लड़की की रक्षा करनी है, अंग्रेजों को हराकर उसकी रियासत को वापस उसको दिलाना है। इसी बीच आमिर खान एक ठग है जो अमिताभ बच्चन को ज्वाइन करते हैं। इसका काम यही है, पार्ट टाइम में ये ऐसे चादर ओढ़ के और ऐसे डंडा लेके रोड पे चला जाता है, चादर बिछा के वहाँ पे बैठ जाता है, दूसरों को धर्म सिखाता है उनका कि तुम्हें किसकी रक्षा करनी है, किसकी रक्षा नहीं करनी है, किसको किससे बचाना है, किसको किससे नहीं बचाना है। आमिर खान क्या है, अमिताभ बच्चन क्या है इस मूवी में, इसका यही काम है। ये पार्ट टाइम बोला ना मैंने इसको कि कोई काम नहीं है इसको दिन भर, और जो 1-2 मिनट और बच जाते हैं ये धोती कपड़ा पहन के चल जाता है रोड पे, वहाँ पे बैठ के लोगों को उसका धर्म सिखाता है, बोलता है क्या तुम्हें इसकी रक्षा करनी है, तुम्हें इसकी रक्षा नहीं करनी है। और वो पूछता है तुमसे कौन कौन झगड़ा करता है, जो झगड़ा करता है तो बोलते हैं क्या उससे बात मत करना, उसका कोई रक्षा मत करना, अंग्रेज आएंगे उसके पास ले जाने देना, बस यही काम रह गया इसका, और कोई काम बचा ही नहीं है इसको, तो बस वही काम है। मैंने पहले भी बताया, अभी भी बता देता हूँ। देख मैनू शॉट लगानी है, शॉट लगानी है। हाँ बस लगा, यही शॉट लगा बैठ के, कोई काम धाम नहीं है। तो ठीक है फ्रेंड्स, आज की वीडियो यहीं पे ओवर करते हैं, ठीक है। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक कर दें, और अगर आपको ऐसे ही रोस्टिंग के वीडियोस और देखने मेरे चैनल पे पहले से भी और हैं, तो अगर आपको ऐसे वीडियोस और देखने तो मेरे चैनल पे जाके देखें, और भी आते रहेंगे तो सब्सक्राइब कर लें। तो आप, और सब्सक्राइब करने के बाद आजकल सब्सक्राइब से कुछ नहीं होता, उधर बेल का आइकन भी दबाना पड़ता है, ऐसा वाला जो वहाँ पे घंटी बना रहता है, नहीं तो आपको नोटिफिकेशन नहीं मिलने वाली, तो उसे प्रेस कर दें, तो मैं जब भी अपनी लेटेस्ट वीडियोस डालूंगी तो आपको नोटिफिकेशन मिल जाएगी। और ठीक है, तो आज की वीडियो के लिए बस इतना है। और हाँ, इस वीडियो पे प्लीज़ कॉपीराइट स्ट्राइक मत डालना, मैं डिस्क्लेमर जो है डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा, ठीक है।